तो हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं इनविंसिबल वन। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा देना जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन जा जाएं। दोस्तों, अपने इंस्टाग्राम आईडी का लिंक और साथ साथ मेरी एयरगन सोर्स लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार जरूर चेक कीजिएगा। तो अगर आपको ऐसी चीज़ें पसंद आती हैं तो आपको मेरा चैनल बहुत पसंद आएगा, क्योंकि इनके ऊपर मैं रेगुलर वीडियोज़ बनाता रहता हूँ। एंड गाइज, अगर आप ऑल ओवर इंडिया किसी भी टाइप की एयरगन, साउंड गन, एयरगन एक्सेसरीज, स्पोर्ट्स पैलेट्स, साउंड गन, साउंड कॉक्स, ऐसी कोई भी चीज़ बाय करना चाहते हैं तो नंबर्स आपकी स्क्रीन पे आ रहे हैं। नंबर आपके डिस्क्रिप्शन में भी है। इस नंबर पे सिर्फ आपने व्हाट्सएप करना है। कोई भी चीज़ ऑल ओवर इंडिया बाय कर सकते हैं आप, एंड विद इन 7 days फ्री होम डिलीवरी के तहत वो चीज़ आपके घर तक पहुंचा दी जाएगी। ठीक है भाई लोग। एंड अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है और ऐसी चीज़ें आपको पसंद आती हैं तो अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर कीजिएगा, जिससे मेरी बहुत हेल्प होगी। ठीक है, चलिए दोस्तों, आज की अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं। तो कई एयरगन्स ऐसी हैं इंडिया में जिनका क्रेज बहुत ज़्यादा है। पहले जिसका मुझे नाम याद आता है वो है बॉन्ड टारगेट सीरीज, और दूसरा जो मुझे नाम याद आता है वो है बुलेट मार्क सीरीज। तो ये मेरे हाथ में जो गन है बुलेट मार्क 2। एंड हाथ में पकड़ते ही मुझे समझ आ जाता है इस गन की फैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा क्यों है। ठीक है, तो चलिए इसकी स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं, और इसके साथ आपको क्या क्या मिलेगा हमारे से बाय करने पे, क्या फ़ायदा आपको हमारे से ये गन हमारे से बाय करने में, सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करता हूँ, और इसका फंक्शनिंग कैसे है और यूजेस क्या है वो भी बताता हूँ। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ गाइस जो हाथ में पकड़ते ही फील होती है इस गन की, वो है बिल्ड क्वालिटी। गाइस ये बहुत हैवी गन है, 700 to 800 ग्राम्स, क्योंकि ऊपर वाला पार्ट सारा फुल मेटल है एंड नीचे ये वुडन ग्रिप है। पर जो वुड है इसमें काफ़ी ज़्यादा यूज़ की हुई है, जिसकी वजह से इस पर हाथ पे ग्रिप बहुत अच्छी आती है। ठीक है, मतलब मेरा हाथ बहुत बड़ा है, पर ये देखो बिल्कुल मेरी चारों की चारों उंगलियां, तीनों की तीनों उंगलियां प्लस चौथी उंगली इधर बिल्कुल अच्छे से इस पर फिट हो जाती है। और इतनी बड़ी ग्रिप है कि इसको आप बहुत आराम से लॉन्ग टाइम तक भी पकड़ सकते हैं। साइट इसकी ऊपर यहाँ एमिंग के लिए दी हुई है। आगे साउंड कॉर्क का अडेप्टर भी है, जिसमें आप साउंड कॉर्क लगा के ब्लास्ट कर सकते हैं, जिसकी वीडियो मैंने स्टार्टिंग में अटैच की थी। वो वीडियो एंड में मैं फिर से अटैच करूंगा। जो रेयर साइट है वो नॉर्थ साइट है, ये देखो। ठीक है, तो साउंड कॉर्क की वीडियो में आगे फिर से अटैच करूंगा। साउंड कॉर्क से बहुत फायदा है। साउंड कॉर्क होने की वजह, साउंड कॉर्क का अडेप्टर होने की वजह से गन डुअल पर्पस हो जाती है। इससे आप शूटिंग प्रैक्टिस तो कर ही सकते हैं इसमें पैलेट डाल के, इसमें कॉर्क डाल के, इससे आवाज़ भी होगी, जिससे आप इसको बहुत मल्टीपल पर्पसेस में यूज़ कर सकते हैं, जैसे फार्म से एनिमल भगाने के लिए, यूट्यूब वीडियोज़ में, मूवी मेकिंग में, अगर कोई फंक्शन है, दिवाली है, उस पर इसका बहुत काम आता है। स्पेशली फार्मर्स बहुत बाय करते हैं अपने खेतों से एनिमल्स भगाने के लिए। दिवाली आ रही है, दिवाली में इसका बहुत यूज़ है कॉर्क लगा के। किसी की शादी है, कोई फंक्शन है, रेस शुरू करनी है किसी स्कूल में, तो उन सारी चीज़ों में इस गन का बड़ा काम आता है, स्पेशली विद साउंड कॉर्क। ठीक है, तो चलो इसकी एक से बेसिक ओवरव्यू देता हूँ। तो गाइस इसकी जो लेंथ है वो है अपनी 10 से 11 इंच, क्योंकि बुलेट मार्क 2 की यही खासियत है कि उसका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है, इसलिए लोगों को ये गन इतनी पसंद आती है। लेंथ काफ़ी अच्छी है, प्लस इसकी विड्थ भी काफ़ी ज़्यादा है, तो एकदम फुल साइज एयरगन है। और मेरा हाथ बड़ा है, फिर भी मेरे हाथ में बिल्कुल अच्छे से आती है, क्योंकि वुड काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया है यार इसमें। मतलब इसको पकड़ के ऐसा लगता ही नहीं कि आपने एयरगन होल्ड किया, ऐसा लगता है रियल गन होल्ड की हुई है। ऊपर वाला पार्ट सारा मेटल का है। ठीक है, एंड बैरल पे हीट शील्ड दिया है देखने में, जिससे लुक अच्छी हो जाती है। ये इसका ट्रिगर है, ये भी फुल मेटल है। एडजस्टेबल साइड, जैसे मैंने आपको बताया, फुल मेटल होने की वजह से बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, वेट भी काफ़ी अच्छा है। इसको लोड कैसे करना है वो दिखाता हूँ। ऐसे खोल लो, ऐसे लोड कर लो। सॉरी, ट्राइपॉड हिल गया थोड़ा सा। हाँ, तो ऐसे लोड कर लो, तो एक बार जब टिक की आवाज़ आ जाए तो ये बैरल फ्री हो जाएगा। इसका मतलब इट्स लोडेड। यहाँ पे आप बुलेट डाल सकते हो। अभी सेफ्टी की वजह से मैं कमरे में नहीं डालूंगा, इसको कर सकते हो बंद कुछ इस तरह। एंड अब आप चला के दिखाता हूँ, तो आप इसकी ट्रिगर भी देखिए कितना स्मूथ है, इसकी आवाज़ भी सुनिएगा। ठीक है, ये देखो बहुत स्मूथ ट्रिगर, और आवाज़ तो आपने सुन ही ली। तो ये अगर मैंने इसी टाइम इसके अंदर बुलेट डाल दी होती तो इसके अंदर से बुलेट निकलती आगे से, जो अपने टारगेट पे जाके हिट करती, जिससे आप टारगेट प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, तो इसकी बुलेट्स दिखा देता हूँ। गाइस ये 177 कैलिबर की एयरगन है, तो इसके लिए कोई लाइसेंस की किसी चीज़ की नीड नहीं होती। और ये 177 कैलिबर है, तो इसमें 177 कैलिबर के लेड के पैलेट्स डलते हैं, जो मेटल के पैलेट्स होते हैं, आगे से पॉइंटेड होते हैं। ये देखो काफ़ी अच्छा डैमेज करते हैं ये पैलेट्स हैं। रिप्रेजेंटेशन पर्पज़ के लिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये इनको रखते हैं साइड पे। ठीक है, और ये कॉर्क है, ये देखो ये कॉर्क है।
कॉर्क इसके आगे फिट हो जाता है, मैं दिखाता हूँ आपको फोकस चेंज करके। हाँ, तो कॉर्क इसके आगे फिट हो जाता है कुछ इस तरह, और फिर आपने कर देना इसको प्रेस। तो इसके अंदर साउंड कॉर्क अडेप्टर है, तो ये ऐसे साउंड कॉर्क फिट हो जाता है, ठीक है। तो ये देखो, अब अगर मैं इधर बुलेट चला के इसको चलाऊंगा तो साउंड कॉर्क ब्लास्ट होगा, जिससे आपने वीडियो की स्टार्टिंग में देखा था ना, धमाका सा होता है लाइक रियल गन, वैसे ही अगर अब मैं करता हूँ तो इसमें से धमाका होगा लाइक रियल गन, जिससे आप मतलब दिवाली के टाइम पे, फंक्शन के टाइम पे, कोई एनिमल्स को भगाना है खेत में से, उस टाइम इसको यूज कर सकते हैं। तो इसमें इनबिल्ट साउंड कॉर्क अडेप्टर है, जो बहुत अच्छा फीचर है इसका, ठीक है। तो अब जैसे मैंने साउंड कॉर्क लगा दिया, अब इसके अंदर बुलेट डाल के अगर मैं ट्रिगर प्रेस करता हूँ तो साउंड कॉर्क ब्लास्ट होगा, जिससे लाइक रियल गन इसमें से आवाज आएगी, धुआं भी निकलेगा, आग भी निकलेगी। तो ये साउंड कॉर्क अडेप्टर की वजह से डुअल पर्पस गन है, शूटिंग प्रैक्टिस के काम भी आएगी और साउंड कॉर्क चलाने के काम भी आएगी। अब साउंड कॉर्क को मैं निकाल लेता हूँ, ठीक है। साउंड कॉर्क को मैं रखता हूँ साइड पे। पर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ भाई लोग, अगर आप हमसे ये गन बाय करते हो, ठीक है, ये रिप्रेजेंटेशन पर्पस के लिए मैं रख रहा हूँ यहाँ पे। तो अगर आप हमसे साउंड गन बाय तो अगर आप हमसे ये एयर गन बाय करते हो, तो सबसे बड़ा फायदा पता है क्या आपको? ये एयरगन हमारे से बाय करने का ये फायदा है कि इस एयरगन को बाय करने के साथ आपको फ्री होम डिलीवरी मिलेगी ऑल ओवर इंडिया विद इन 7 डेज। एक पूरा डब्बा साउंड कॉर्क का फ्री मिलेगा, जिसके आपको कोई पैसे नहीं देने, बिल्कुल मुफ्त, बिल्कुल फ्री, जिससे आप इसके आगे आवाज कर सकते हैं साउंड कॉर्क लगा के। और पूरा एक डब्बा मैं दिखा देता हूँ, पूरा एक डब्बा आपको पैलेट्स का, जिसमें 100 पैलेट होते हैं, वो फ्री मिलेगा। पैलेट मतलब इसके बुलेट्स को पैलेट कहते हैं। तो हाँ, तो अगर आप हमसे एयरगन बाय करते हो तो एयरगन बाय करने के साथ फ्री होम डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया विद इन 7 डेज, फ्री पैलेट्स जिनको बुलेट भी कहते हैं, छर्रे भी कहते हैं, फ्री 100 बुलेट्स एंड एक बॉक्स साउंड कॉर्क का जिससे आवाज होती है, वो भी आपको एकदम फ्री दिया जाएगा। तो इससे आप साउंड कॉर्क लगा के आवाज भी कर सकते हो जब आपका मन करे। तो ओवरऑल बहुत अच्छा पैकेज है, क्योंकि पैलेट्स और कॉर्क तो आपको फ्री मिल रहे हैं, डिलीवरी भी फ्री है विद इन ऑल ओवर इंडिया विद इन 7 डेज। तो कोई आपने एक्स्ट्रा कॉस्ट नहीं देना, ना ही डिलीवरी का, ना ही किसी और चीज का, बिल्कुल डिलीवरी इज फ्री एंड ऑल द अदर एसेसरीज आर फ्री। ओवरऑल बहुत बेहतरीन गन है, फुल मेटल है। थोड़ी ऐसे घुमा के भी दिखा देता हूँ एक बार, ये देखो, वुड इतनी अच्छी पॉलिश्ड है बिल्कुल। इस पे अगर आप चाहें तो अपने मनपसंद कलर भी कर सकते हैं। इसके अंदर इतना बड़ा स्प्रिंग डाला हुआ है, ये पूरा मेटल का है। एंड एक बार फिर आपको चला के दिखाते हैं। तो बहुत ईजी प्रोसेस है, ऐसे खोल लो। एक तो इसका फंक्शन इतना स्मूथ है ना, ऐसे लोड करो जब तक टिक की आवाज नहीं आती। अब बैरल फ्री हो गया, इसको करो बंद। मैं दिखा देता हूँ, यहाँ आप बुलेट डाल सकते हो, अभी नहीं डालूंगा। इसको करो बंद। एंड अगर आपने कॉर्क चलाना है तो कॉर्क लगाओ, तो फिर ये आवाज करेगी। अगर सिर्फ शूटिंग प्रैक्टिस करनी है तो कॉर्क नहीं लगाना, तो कॉर्क मत लगाओ और ट्रिगर दबाओ एंड इट्स रेडी टू फायर। तो आवाज आपने सुन ली। इस गन को हाथ में पकड़ के पता लगता है कि इसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी बेहतरीन है, तभी इसकी फैन फॉलोइंग है इंडिया में। एक तो 2 गन की अनबीटेबल फैन फॉलोइंग है। एक है ये बुलेट मार्क II, जिसकी मैं वीडियो बना रहा हूँ, जिसका साइज काफी अच्छा है, हीट शील्ड भी दी हुई है। और एक गन है बॉन्ड टारगेट, उसकी वीडियोस काफी मेरे चैनल पे पड़ी हुई है, वो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। सो ओवरऑल आई होप यू लाइक माई वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन जरूर दबाना, अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो शेयर करना जिनको ऐसी चीजें पसंद आती हैं। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अगर आप ये एयरगन बाय करना चाहते हैं, ऐसी कोई और चीज़ बाय करना चाहते हैं, लाइक सिर्फ पैलेट्स या सिर्फ साउंड कॉर्क्स बाय करना चाहते हैं, तो वो भी हमारे पास अवेलेबल है। तो अगर आप कोई भी ऐसी चीज़ बाय करना चाहते हैं, एयरगन एक्सेसरी या एयरगन बाय करना चाहते हैं, तो नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, ये नंबर आपके डिस्क्रिप्शन में भी है। इस पर सिर्फ आपने व्हाट्सएप करना है। ऐसी कोई भी चीज़ आप ऑल ओवर इंडिया बाय कर सकते हैं विद इन 7 डेज। फ्री होम डिलीवरी के तहत वो चीज़ आपके घर तक पहुंचा दी जाएगी। ठीक है भाई लोग, तो हमें एक बार व्हाट्सएप जरूर कीजिएगा। तो एक बार मैं फिर बता देता हूँ, अगर एयरगन बाय करते हो तो साथ में 100 बुलेट्स, एक बॉक्स साउंड कॉर्क और होम डिलीवरी फ्री मिलेगी ऑल ओवर इंडिया। तो एक गन लेने पे 3 चीजें साथ में आपको फ्री मिलेगी, फ्री होम डिलीवरी, फ्री पैलेट्स, फ्री कॉक्स। तो किसी को भी लेनी है तो जल्दी से जल्दी कॉन्टैक्ट करके बाय करो। इस गन को मैं अप्रूव करता हूँ, इतनी अच्छी गन है कि मेरा हाथ बिल्कुल फिट होता है और मेरा हाथ काफी बड़ा है, तो उस हिसाब से तो इतनी कंफर्टेबल गन है ना यार ये। इसकी साइट भी अच्छी है, ओवरऑल बहुत बेहतरीन गन है, तभी इसकी इतनी फैन फॉलोइंग है बुलेट मार्क की। तो अगर ये गन पसंद आई है तो जल्दी से जल्दी बाय करो व्हाट्सएप करके। एंड होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। सो हैव अ नाइस डे गाइस। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबाना जिससे आपको सारी नोटिफिकेशन आ जाए। सो होप यू हैव अ नाइस डे। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, बाय।